जावा तो नहीं यार इसकी हम मांग रहे हैं 50,000 रुपये जोड़ी मांग रहे हैं इसका। 50,000 रुपये जोड़ी। सही क्या हो जाएंगे? सही यार, इसके 45,000 रुपये फाइनल कर देंगे आपको। ये तकरीबन पहले इसका 4 लाख रुपए का जोड़ा था, ये बहुत ही मतलब इसका रेट नीचे आ गया। अभी हम इसको 50,000 रुपये का आपको दे रहे हैं। ये पेस्टल फोन कहलाता है जी, पेस्टर फोन है ये। पैर है ये? हाँ, ये सब पेरे और तैयार पेरे। ये जाते ही इंशाल्लाह तुम्हारे घर में अंडे वंडे देंगे और बच्चे निकालेंगे। हो सकता है अभी सर्दी आ रही है, इनका रेट थोड़ा चढ़ जाए। अच्छा, कहाँ चढ़ जाए?